नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके सामने जेडेक्स कफ सिरप और जेडेक्स एसएफ कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। इसके क्या क्या यूजेज हैं और किस प्रकार यूज़ किया जाता है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा। इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इसकी अगर प्राइस की बात करें तो ये आपको हर केमिस्ट में 99 रुपीज़ में अवेलेबल मिल जाएगी। बहुत ही अच्छी सिरप है दोस्तों, आपको ये हर एक केमिस्ट में ज़रूर मिल जाएगी। दोस्तों जेडेक्स एसएफ आपको 105 रुपये में मिल जाएगी। दोस्तों एसएफ यानी ये शुगर फ्री है, जो डायबिटीज़ के पेशेंट को दी जाती है। दोस्तों देखते हैं इसके कंटेंट के बारे में। इन दोनों में दोस्तों आपको डेक्सोमेथार्पेन, हाइड्रोक्लोरामाइड और क्लोरोफेनार्मिन कंटेंट देखने को मिलता है। दोस्तों अब देखते हैं इसके यूज़ के बारे में। दोस्तों ये ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही अच्छी है सिरप है। दोस्तों अगर आपको ड्राई कफ़ है तो इस सिरप का यूज़ आप कर सकते हैं। इसका यूज़ दोस्तों आम खांसी होने पर भी कर सकते हैं, गले में खराश होने पर, या सूखी खांसी आती है या दर्दनाक खांसी हो तो इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही बेस्ट मेडिसिन है। दोस्तों इसका यूज़ दोस्तों इसके डोजेस के बारे में जानते हैं तो दोस्तों इसको आप 10 ml अडल्ट के लिए ले सकते हैं और बच्चों के लिए 5 ml दिन में 2 से 3 टाइम यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके पीने के तुरंत 5 से 10 मिनट अगर आपने पानी नहीं पिया तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। 1 से 2 दिन में खांसी आपकी आराम मिल ही जाएगा। दोस्तों अगर इसका यूज़ करने के बाद 14 दिन तक आपको खांसी आती है तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिएगा। दोस्तों इसके नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं अगर ज़्यादा डोज लेने पर, या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं जैसे चक्कर आ जाना, सिर दर्द करना या उल्टी होना, दस्त लग जाना या पेट में गैस संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों आज तक के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। इसके बारे में आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। आज तक के लिए इतना ही। जय हिंद।